हमारे साथ हैं शशि श्रीवास्तव जी और इनको ब्रोंकियल अस्थमा था और ये काफ़ी टाइम से था और इसके थोड़े कॉम्प्लिकेशंस भी डेवलप हो गए थे और ठीक नहीं हो रहा था। फिर ये हमारे पास आए और ये अपने एक्सपीरियंस शेयर करेंगे मैम प्लीज़। यहाँ आके हमें बहुत अच्छा लगा। सर ने जो भी हमको ट्रीटमेंट दिया, उससे हम बिल्कुल ठीक हो गए और सबसे मेन तो सर का नेचर वो सब बहुत अच्छा लगा हमें। हमको बिल्कुल उन्होंने बिल्कुल ओके कर दिया।